Hello everyone, welcome back to Math EduTalk. Today we study how to find the kernel and range of a linear transformation. In last two videos already we have studied how to find null space or the nullity, row space and rank of T. Then here we study how to find kernel of T and the range of T. To find kernel of T, that is nothing but we solve the system of equation, that is the we find a solution of the homogeneous system. That is, we have given matrix A and we write this in the homogeneous system of equation form. Ax is equal to 0 and we solve this system by reducing to echelon form. And what we get the solution for x, y, z, then this is nothing but our kernel of T. And to find range of T, that is range of T is the column space. And in last video we have found column space. How to find column space? We reduce the given matrix to reduce row echelon form, and in which column the pivot elements are present, then corresponding column from the original matrix is nothing but our column space. Then same thing here we have to use to find the kernel and a range of a linear transformation. Then we study, let suppose the given transformation T is from Rs to N to Rs to M. Then the kernel of T is from Rs to N and range of T is from Rs to M. Then here for this linear transformation we get a matrix A which is of the dimension M by N, that is M rows and N columns. Then here we are given a transformation T from R cube to Rs to power 4, and the matrix of transformation is this one, that is the 4 rows and 3 columns. Then we reduce this matrix to echelon form to find kernel of T as well as range of T. For both the cases we have to reduce the matrix to reduce row echelon form, and after that we find kernel as well as range. Then here apply row operations and reduce it to reduce row echelon form. The reduce row echelon form kya hota hai? That is the first diagonal non-zero, uske below ke elements zero hone chahiye. Second diagonal non-zero, uske below and above element zero. Then third diagonal, uske below and above element zero. Then here the first element is already one. If it is not 1, then try to make it as 1. Then here directly 1 is present. Then we do the row operation. Yahan pe 0 chahiye, to kaun sa row operation hoga? R2 plus 3 times R1. Okay, 3 plus minus 3 plus 3 is 0. Then we do the row operation. Kaun sa row operation karenge? R2 change, that is R2 row change. R2 plus 3 times R1 ko change hoti. Then we do this row operation only for the second row ke liye. देन थ्री टाइम्स ऐड करेंगे तो यहाँ पे जीरो होगा, थ्री टाइम्स ऐड करेंगे यहाँ पे टू बचेगा, एंड यहाँ पे थ्री प्लस नाइन इज ट्वेल्व. ओके, वी गेट दिस करस्पॉन्डिंग एंट्रीज एंड वी कीप दिस आर थ्री एंड आर फोर एज इट इज. देन इन नेक्स्ट स्टेप वी डू द नेक्स्ट रो ऑपरेशन, दैट इज यहाँ पे जीरो चाहिए. देन वी डू द रो ऑपरेशन फॉर द रो थ्री. आर थ्री चेंज टू माइनस वन प्लस वन जीरो होगा, देन वी डायरेक्टली एड आर वन प्लस आर थ्री. देन आर थ्री चेंज आर थ्री प्लस आर वन, तो करस्पॉन्डिंग एंट्रीज क्या चेंज होगी? यहाँ पे माइनस वन प्लस वन जीरो, देन माइनस थ्री माइनस सेवन. देन लास्ट इलेमेंट इज सिक्स, यहाँ पे हमें जीरो चाहिए, दैट इज फर्स्ट डायगोनल के बिलो सभी जीरो चाहिए. तो कौन सा रो ऑपरेशन होगा? आर फोर चेंज आर फोर माइनस सिक्स टाइम आर वन, देन वी गेट दिस करस्पॉन्डिंग एंट्रीज. देन आफ्टर फर्स्ट डायगोनल बिलो इलेमेंट जीरो, देन सेकंड डायगोनल इज यर टू, देन ट्राई टू मेक इट एज वन. तो यहाँ पे सेकंड रो को क्या होगा? टू से डिवाइड करेंगे, तो आर टू डिवाइडेड बाय टू. देन व्हाट वी गेट इफ वी डू दिस एज वी डिवाइड दिस सेकंड रो बाय टू से डिवाइड करेंगे, तो यहाँ पे जीरो वन एंड ट्वेल्व डिवाइडेड बाय टू सिक्स एंड बिलो के रोज एज इट इज. देन यहाँ पे वी गेट वन, देन वी मेक अबोव एलिमेंट जीरो एज वेल एज बिलो दिस डायगोनल एलिमेंट एज जीरो बाय डूइंग द रो ऑपरेशन. तो फर्स्ट रो का एलिमेंट जीरो करते हैं फर्स्ट, देन वी डू द रो ऑपरेशन आर वन प्लस आर टू, माइनस वन प्लस वन जीरो. ओके, वी गेट हियर जीरो एंड वन प्लस सिक्स इज सेवन. देन नेक्स्ट एलिमेंट जीरो चाहिए यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, तो कौन सा रो ऑपरेशन होगा? आर थ्री प्लस थ्री टाइम्स आर टू एंड यहाँ पे आर फोर माइनस टू टाइम्स आर टू.
देन वी डू दूर ऑपरेशन, आर थ्री के इलेमेंट चेंज हो गए एंड आर फोर के इलेमेंट चेंज हो गए. देन आर थ्री प्लस थ्री टाइम्स आर टू एंड आर फोर माइनस टू टाइम आर थ्री. देन आफ्टर डूइंग दिस ऑपरेशन यहाँ पे वी गेट जीरो एंड देन नेक्स्ट इलिमेंट इज ईयर इलेवन. देन यहाँ पे जीरो चाहिए, देन आर फोर माइनस टू टाइम्स करेंगे, टू माइनस टू इज जीरो एंड माइनस सिक्स माइनस ट्वेल्व इज माइनस एटीन. देन फर्स्ट डायगोनल बिलो जीरो, सेकंड डायगोनल बिलो एंड अबव इलिमेंट जीरो, देन थर्ड डायगोनल इज यहाँ पे, देन आर थ्री रो को इलेवन से डिवाइड करेंगे, देन आर थ्री डिवाइडेड बाय इलेवन यहाँ पे वन. देन थर्ड डायगोनल दिस आज सेकंड डायगोनल दिस आज फर्स्ट डायगोनल. देन वी वॉन्ट हियर बिलो जीरो चाहिए, अबो एलिमेंट पे जीरो चाहिए. देन वी डू दिर ऑपरेशन. तो कौन कौन से रो ऑपरेशन हो गए, यहाँ सेवन के जगह क्या चाहिए, जीरो चाहिए. देन आर वन माइनस सेवन टाइम आर थ्री, देन आर टू माइनस सेवन आर टू माइनस सिक्स टाइम आर थ्री एंड देन यहाँ पे आर फोर है, देन आर फोर प्लस एटीन टाइम आर थ्री. ओके, देन वी गेट करस्पॉन्डिंग इलिमेंट एज दिस, दैट इज डूइंग दिस फर्स्ट आर वन माइनस सेवन टाइम आर थ्री, देन वी गेट हियर एज जीरो जीरो. देन नेक्स्ट इज यहाँ पे जीरो चाहिए, देन सिक्स टाइम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो जीरो मिलेगा. देन नेक्स्ट एटीन टाइम ऐड करेंगे यहाँ पे वन प्लस एटीन टाइम माइनस एटीन इज जीरो. ओके, देन आफ्टर रिड्यूसिंग दिस वी गेट दिस एज अवर लास्ट मैट्रिक्स. यहाँ पे ओनली वी गेट द डायगोनल एलिमेंट एंड रिमिंग ऑल द एलिमेंट्स यहाँ पे क्या है, हमें जीरो मिल गए. देन विच इज अ रिड्यूस मैट्रिक्स है इच अलॉन्ग फॉर्म में. तो फर्स्ट हमें रेंज ऑफ टी फाइंड आउट करनी, दैट इज वी डू द रो ऑपरेशन, वी रिड्यूस द मैट्रिक्स टू रिड्यूस रो इच अलॉन्ग फॉर्म. देन वी गेट दिस एज यहाँ पे हमें आइडेंटिटी मैट्रिक्स मिला है. हर जगह पे हमें आइडेंटिटी मैट्रिक्स ही मिलेगा, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है, लेकिन यहाँ पे हमें आइडेंटिटी मैट्रिक्स मिल गया, ठीक है. देन फर्स्ट डायगोनल एलिमेंट, सेकंड डायगोनल, थर्ड डायगोनल, वी कॉल दिस एज पीओटी एलिमेंट. तो हमें रेंज ऑफ टी फाइंड आउट करने है. रेंज ऑफ टी मतलब क्या, दिस स्पैन ऑफ कॉलम स्पेस ऑफ ए, एंड कॉलम स्पेस मतलब व्हेन वी रिड्यूस मैट्रिक्स इच अलॉन्ग फॉर्म को रिड्यूस करते हैं, देन वी आइडेंटिफाई व्हाट पीओट एलिमेंट कौन कौन से कॉलम में वो आइडेंटिफाई करते, वी आइडेंटिफाई द कॉलम कंटेनिंग द पीओट एलिमेंट. तो यहाँ पे कौन कौन से कॉलम में, सी वन कॉलम में, सी टू कॉलम में एंड सी थ्री कॉलम में. तो करस्पॉन्डिंग कॉलम फ्रॉम ओरिजिनल मैट्रिक्स में जो कॉलम है, ओके, सी वन कॉलम, सी टू कॉलम, सी थ्री कॉलम, दिस कॉलम नथिंग बट अवर द कॉलम स्पेस. ओके, दैट इज करस्पॉन्डिंग कॉलम फ्रॉम द ओरिजिनल मैट्रिक्स फ्रॉम द कॉलम स्पेस. ओके, तो यहाँ पे कॉलम स्पेस क्या, कौन कौन से एलिमेंट है, कि सी वन कॉलम, सी टू कॉलम, सी थ्री कॉलम फ्रॉम ओरिजिनल मैट्रिक्स. तो क्या है वो वैल्यू, रेंज ऑफ टी इज इक्वल टू स्पैन ऑफ फर्स्ट कॉलम की वैल्यू ए, सेकंड कॉलम की वैल्यू ए, थर्ड कॉलम की वैल्यू ए. ओके, वी राइट एज इट इज द कॉलम, बट व्हेन वी रिड्यूस दिस मैट्रिक्स वी हैव टू आइडेंटिफाई इन विच कॉलम, कौन कौन से कॉलम में पीओटी एलिमेंट है, एंड दैट नंबर ऑफ कॉलम फ्रॉम ओरिजिनल मैट्रिक्स वी कंसिडर दिस एज अवर कॉलम स्पेस. तो रेंज ऑफ टी की वैल्यू क्या है, द रेंज ऑफ टी इज द स्पैन ऑफ दिस कॉलम स्पेस. देन व्हाट इज द डायमेंशन, यहाँ पे कितने नंबर ऑफ कॉलम है, थ्री, देन डायमेंशन इज थ्री, दैट इज डायमेंशन ऑफ बेसिस और कॉलम स्पेस. ओके, वी कॉल दिस एज कॉलम स्पेस. और द नेक्स्ट इज आफ्टर फाइंडिंग रेंज ऑफ टी वी फाइंड कर्नल ऑफ टी. तो कर्नल ऑफ टी मतलब क्या, जो मैट्रिक्स है उसके होमोजेनियस सिस्टम का सोल्यूशन. देन सोल्यूशन ऑफ एक्स इज इक्वल टू जीरो. तो यहाँ पे हमें डायरेक्टली जो रिड्यूस मैट्रिक्स है वो कंसिडर करते हैं, क्योंकि अगर हम एक्स के फॉर्म में लिखेंगे तो हमें बाद में दिस मैट्रिक्स को इचोलॉन्ग फॉर्म को ही रिड्यूस करना है, इन ऑर्डर टू फाइंड द वैल्यूज ऑफ एक्स वन, एक्स टू, एक्स थ्री, और वी कॉल दिस एज एक्स वाई जेड भी बोल सकते हैं, ठीक है. तो डायरेक्टली वी आर रिड्यूस, यहाँ पे हमने मैट्रिक्स रिड्यूस किया है इचोलॉन्ग फॉर्म में, वही मैट्रिक्स हम कंसिडर करते हैं एक्स इज इक्वल टू जीरो के फॉर्म में, एंड मैट्रिक्स की वैल्यू रिड्यूस इचोलॉन्ग फॉर्म की एक्स मैट्रिक्स दैट इज वेरिएबल मैट्रिक्स एंड इज इक्वल टू जीरो. तो डायरेक्टली हमें क्या इक्वेशन मिलेंगे, एक्स वन अदर तो कोएफिशिएंट जीरो है, तो एक्स वन इज इक्वल टू जीरो, एक्स टू इज इक्वल टू जीरो, एक्स थ्री इज इक्वल टू जीरो, मतलब वी गेट ए ट्रिवियल सोल्यूशन. देन कर्नल ऑफ टी, तो कर्नल ऑफ टी की वैल्यू क्या है, देन वी गेट हियर ट्रिवियल सोल्यूशन, देन कर्नल ऑफ टी इज जीरो. तो कर्नल ऑफ टी इज नथिंग बट ये जो हमने फाइंड आउट किए उसे हम क्या बोल सकते हैं, नल स्पेस. ओके, दैट इज व्हेन वी सॉल्व दिस होमोजेनियस सिस्टम ऑफ इक्वेशन एंड वी गेट द वैल्यूज ऑफ एक्स वाई जेड, दिस इज अवर नल स्पेस, दिस अवर नल स्पेस, देन द कर्नल ऑफ टी इज द स्पैन ऑफ नल स्पेस. मतलब नल स्पेस जो हम पॉइंट आउट करते हैं वही हमारी कर्नल ऑफ टी होती है. देयरफॉर यहाँ पे कर्नल ऑफ टी की वैल्यू दैट इज द स्पैन ऑफ नल स्पेस ऑफ ए एंड दिस वैल्यू इज जीरो. ओके, यहाँ पे कर्नल ऑफ टी की वैल्यू जीरो है.